नमस्कार दोस्तों। अभी अभी एक टेस्ट लगवाया हुआ है। 7 से 10 बच्चे हैं जो यूट्यूब पे आ सकते हैं। तो अभी उनके लिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। उनकी स्पीड नोट करवाऊँगा, उनकी उंगलियाँ दिखाऊँगा आपको कि उनकी क्या कुछ स्पीड आ रही है। सुबह मॉर्निंग वाला बैच है जिसकी मैंने एक बार पहले वीडियो बनाई थी। शाम वाले बैच की ओर बनाएंगे, लेकिन उसमें लर्नर ज़्यादा है शाम वाले में, तो अभी टेस्ट नहीं देने लगे वो। इधर इंग्लिश और लर्निंग फेज चल रहा है। ये लैब है, अभी 90 पीसी की लैब है पूरी। और ये लेट आए थे तो इनका टेस्ट नहीं लग पाया था। यहाँ लर्निंग फेज चल रहा है अभी, यहाँ लर्निंग चल रही है। यहाँ लर्निंग चल रही है, यहाँ लर्निंग चल रही है और इनकी भी लर्निंग चल रही है, जिनका मैंने पहले बोला था कि इनकी स्पीड में बाद में दिखाऊंगा आपको। इनकी स्पीड में आपको बाद में नोट कराऊंगा। ये फ़िलहाल ओवरव्यू है लैब का, यहाँ से आप देख सकते हो। तो वो 90 से ज़्यादा पीसी हैं अभी। तो आज मैं जब ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो, तो आप हैंड पोजीशन देखिए। चलो, इनमें से जैसे इनको आगे जो 2 बैठे हैं उनको लगभग 1 महीना 5 दिन 6 दिन हो गए हैं, जिसमें से उन्होंने 5 से 7 दिन ऑफ किया है, लेकिन वो कोई गिनता नहीं। उसके अलावा बाकी सब वो हैं जिनको मतलब महीने के आसपास समय हो गया है, और किसी को 20 दिन हुए हैं। जैसे इनका रिज़ल्ट जब हम देखेंगे तो इनको लगभग अभी 2 तारीख से एडमिशन था इनका, तो इनको अभी 14 दिन हुए। तो अभी मैं रिज़ल्ट दिखाऊंगा जैसे इनका रिज़ल्ट आता है। आपको प्रॉपर 1 मिनट का समय शेष बचा है। हाँ, चलो। अच्छी सीटिंग पोजीशन मिलेगी आपको बैठने के लिए। और अभी नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, तो अभी ज्वाइन करना हो तो आप कर सकते हैं। ये वीडियो तो मैं लगभग 12 बजे के आसपास बना रहा हूँ। सुबह का बैच जो है उसमें जो बच्चे आते हैं लर्नर वाले, तो उसमें आप अभी एडमिशन ले सकते हो। सबमिट। ठीक है, मैं स्पीड दिखा रहा हूँ आपको एक एक करके। ऊपर करना इसको, पूरी स्पीड दिखाना। हाँ, ढंग से नहीं, इस LDC पैटर्न पे लगाओ। 38 की 25 बहुत बढ़िया दे रहा था, अच्छा दिया। स्पीड यहाँ किसकी रह गई थी नोट की? 27। इनमें से ऐसा कोई नहीं है अभी जिसको 1.5 महीने से ज़्यादा का समय हो गया हो।